इमरजेंसी खांसी का इलाज। अच्छा। इसमें क्या लगा, आपका सिर्फ 2 चुटकी नमक। आप इसको अगर जितनी मर्जी खांसी हो रही हो फिजा, ठीक है, आप इस गरम गरम पानी को ना, गरम गरम पानी को, ठीक हो गया, आप जरा ये वाली चम्मच लेके इसके साथ लेके देखिए आपके गले को, आप देखिएगा रिलीफ कैसे मिलता है। टोटके को आप हमेशा टोटके के तरीके से ही इस्तेमाल किया करें, ठीक है। टोटका जो होता है, मैं इसको फर्स्ट एड बोलती हूँ, असल में हिकमत टोटके के अंदर ही है। ये लिखें, 2 चुटकी जो नमक है वो तवे पे डाल दिया, 2 चुटकी नमक डाल दिया। जब वो सही गर्म हो गया तो उसके अंदर हमने पानी डाल दिया। उसको कहते हैं तवे का पानी, नमक का पानी नहीं कहते, उसको कहते हैं तवे का पानी। इमरजेंसी खांसी का इलाज।